बारिश का फ़ायदा किसको होगा, जानिए इस वीडियो में। पाकिस्तान बामुकाबला ऑस्ट्रेलिया। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आगाज़ फला चैनल के नाम से आपकी खिदमत में एक और वीडियो लेकर आया हूं। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। पाकिस्तान अपना तीसरा मैच ऑस्ट्रेलिया से खेलने जा रहा है, जिसमें से एक मैच पाकिस्तान का श्रीलंका के खिलाफ बारिश की वजह से ही मनसूख हुआ। यह मैच भी बारिश की वजह से फीका पड़ने जा रहा है। तकरीबन 80% बारिश के होने का खदशा है। ताहम अगर बारिश हुई तो मैच को कम करके कम ओवर्स में यह मैच करवाया जा सकता है, लेकिन अगर मुसलसल बारिश होती रही तो टॉस का होना भी मुश्किल है। आखिर बारिश के होने का फ़ायदा किस टीम को होगा? तो बारिश के होने का तकरीबन फ़ायदा पाकिस्तान को होगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया एक मजबूत साइड है। ये बात की बात है कि अभी वो रिसेंटली इंडिया से हार के हटी है, लेकिन ऑस्ट्रेलियन मेंटली तौर पर बहुत मजबूत होते हैं। इसलिए पाकिस्तान तो यही दुआ करेगा कि बारिश हो जाए और ये मैच ड्रॉ हो जाए और पाकिस्तान को एक पॉइंट मिल जाए, क्योंकि ना होने से कुछ होना बेहतर है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो? लाइक करके बताएं और कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।